अरे भैया सामान रखने में इतना लड़ाई झगड़ा कर रहे हो, पता नहीं तुम लोग कैसे आगे ट्रिप सही करोगे। रखिए भाई रखिए। जैसे पहले रखा था वैसे ही रखो। कंफ्यूजन हो गया था। कंफ्यूजन हो गया, कोई आदमी है नहीं ना राय देने वाला। अब आप आ गए, राय दी आपने। अबे लाल के ऊपर ये लाओ। हाँ हाँ रुक तो जाओ। अपना वाला उधर थोड़ा स्टाइल नहीं मारेगा क्या बीच बीच में वो? स्टाइल मार दो। सामान वामान रखा जा रहा है, चेकआउट मार के जा रहे हैं हम लोग जिस्पा। हिम्मत बनी रहा है, सुना है कि बड़ा खतरनाक मामला है वहाँ। साथ साथ उसके आगे भी जाना है 12 लाचा हम लोगों को, और सुना है वहाँ साथ साथ नीची हो जाती है, कम हो जाती है। तो अब देखते हैं, अगर जिंदा बचे रहेंगे तो ये वीडियो आप तक पहुँचेगी। चलते हैं भैया जिस्पा, देखते हैं जिस्पा क्या कर रहे हैं। लोग तो बताते हैं बहुत अच्छी जगह है, टेंट में रुकने को मिलता है वहाँ। मामला शॉप पर रुक के कुछ रिफ्रेशमेंट वगैरह लेना है। रिफ्रेशमेंट इन द सेंस क्या, वही चिप्स वगैरह लेके और फिर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि आगे जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे तो शॉप्स कम होती जाएंगी, जल्दी सामान मिलेगा नहीं। और पेट्रोल पंप भी आगे सुनते हैं कि बस गिने चुने पेट्रोल पंप से, तो हर चीज़ का प्रिकॉशन लेके चलना बेहतर है। तो आप लोग भी अगर जब यहाँ आएँ तो मनाली से और अपना सारा सामान जो भी ज़रूरत का है वो पूरा करके आगे बढ़िएगा आगे, ताकि कोई दिक्कत ना हो। अब चलते हैं आगे, पहले लोग चलेंगे जिस्पा में देखते हैं क्या माहौल है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं फिर 12 लाचा। और मौसम तो भाई इतना शानदार हो रहा है कि जो 50 डिग्री पे बैठे होंगे और हमारी वीडियो देखेंगे वो उनकी तो जलन हो जाएगी। और ये हम लोग आ चुके हैं अटल टनल के अंदर। अटल टनल जैसा ही क्रॉस करेंगे तो यहाँ पे होगी गाड़ियों की एंट्री। कहाँ जाना है, कितने लोग हैं, ये सब आपको यहाँ नोट कराना पड़ता है। इन केस अगर आप कहीं फंस जाते हैं तो इनके बाद आपका ब्यौरा होना चाहिए। जाएगा आदमी तो बताओ, छोटी गाड़ियाँ आ नहीं पाती हैं, देख लें 4 लोग लग के हैं, सामान पीछे ठस भरा हुआ। एक तो लाश मामू गिलास भी लाए। बस चलाने वाले अच्छे होने चाहिए, सारी गाड़ियाँ पहुँच जाती हैं। बारिश भी हो गई है, टेम्परेचर भी गिरता जा रहा है। कितना 11 हो चुका है, गाड़ी दिखा रही है अभी 11। माइनस में जाएगा, सही कह माइनस नहीं जाएगा, 2-3 बालाचा पे हाँ 0-2 और ऊपर बर्फीले पहाड़, बगल में नदी, वहाँ धूप पड़ रही, बगल में नदी बह रही है। वो देख सामने। तो आप एक ही फ्रेम में सब देखते हो, ग्रीनरी, बर्फ, चश्मा लगा बारिश। इससे तुम्हें असली रंग नहीं दिख रहा। और पानी बरस रहा है लेकिन ऊपर बादल नहीं है। आप ये खेल देखिए, रोड थोड़ा खराब हो गया, कीचड़ ही कीचड़। गाड़ी बहुत जो एक्सपर्ट हो चलाने में वही इस रोड पे आए, वरना तो कोई रिस्क ना ले। क्या कहते, कौन सी क्या घटी, दुर्घटना घटी, सावधानी हटी, सावधानी हटी, हाँ घटी, दुर्घटना भी घटी, दोनों दुर्घटना भी घट गई। तो घटेगी अभी तो फटेगी। गाड़ी से नहीं, आप तो लोग साइकिलों से आ रहे हैं आराम से। जज्बा है भाई। सर जी कहाँ से आ रहे हो आप? सर जी कह रहा हूँ। नहीं सर जी कह रहे हैं, सर जी। तो जिस्पा की ओर बढ़ते हुए, इसके तो लायक नहीं हुआ है। जिस्पा की ओर बढ़ते हुए अब बीच में रुके हैं हम लोग कीलोंग के पास, और यहाँ पे अब कुछ नाश्ता वाश्ता करेंगे। नाश्ता करके फिर आगे बढ़ेंगे, कुछ चाय वाय पीते हैं। थोड़ी थकन भी हो गई गाड़ी चला के, मगर भाई साहब मतलब अगर ये चीज़ ऐसी है तो फिर जन्नत कैसी बनाई होगी खुदा ने। मतलब पीछे का आप व्यूज़ देखिए, अल्लाह ने जब दुनिया इतनी खूबसूरत बनाई है तो फिर जन्नत तो तसव्वुर कर ही नहीं सकते हैं हम। चलिए फिर चलते हैं, कुछ चाय वाय पीते हैं, कुछ खाते आते हैं हल्का फुल्का, उसके बाद अपनी जर्नी कंटिन्यू करते हैं। और वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो के मज़े लीजिएगा, नज़ारों के मज़े लीजिएगा, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहना मेरे भाई। तो हम लोगों ने चाय, आलू का पराठा मक्खन के साथ, कीलोंग पे रुक के आलू का पराठा, चाय और ऑमलेट ये बोला, और उसके साथ पहाड़ों का जो ये मज़ा है, क्या ही बात है। ऐसा नाश्ता कहाँ मिलेगा जल्दी, कहीं घर पर तो मिलना नहीं है इस व्यू के।
बहुत शानदार पराठे हैं, चाय भी एक नंबर, सारी गर्मी उतार देगी। ये गर्मी का अरे थकान। इनके पास ब्रेड नहीं ब्रेड बटर, अंडे दे, पराठे दे, चाय दे, मक्खन दे, मौजा ही मौजा। सर्दी बहती हुई भाई, एक नंबर गंदा लिया है। परफेक्ट हाफ फ्राई बना दो। लाल मिर्चा जो ऊपर डाल दी है। एक निवाला खा ले बिस्मिल्लाह करके खा। बेस्ट नाश्ता हो गया अंडे के साथ, चावल तोड़ हो गया। क्या कहते हैं? सौजन्य से बाबू भैया तांदी तांदी विलेज। वापसी में बनाना ब्लॉग। हाँ नहीं आऊँगा लौटते मैंने मैं। बोर्ड लगाया। जी जी हाँ जी। प्लीज खाइए। तो ये टांडी विलेज है, टांडी विलेज पे ये रॉयल ग्रीन ढाबा, इनके पास रुकिएगा, बहुत दिल से, बहुत अच्छे से आपको अपने तरीके से खिलाएंगे जैसा आप घर में चाहते हो। और हम लोगों ने दारशा ब्रिज, जो लॉन्गेस्ट ब्रिज है हिमाचल का, वो अभी क्रॉस कर दिया। चेक पोस्ट आ गया, यहाँ पे भी अपनी एंट्री करानी है। 4 लोग सर 0731 और अभी हम लोग किलोमीटरों के हिसाब से नीचे से दिख रहे थे, अब वो इतना करीब आ गए, इतना ऊपर आ चुके हैं। करीब 11-12 हज़ार फीट ऊपर हम लोग इस टाइम। और ये नहर बह रही होगी, वाटरफॉल जम के जो है बर्फ बन गया। तफरी में बहुत ऊपर आ चुके हैं, बहुत ज़्यादा ऊपर आ गए। निकले थे घर से कुछ बता के आ गए कुछ कह के, बहुत ऊपर है। लेकिन ये अद्भुत नज़ारे हैं, शानदार, वंस इन अ लाइफ टाइम एक्सपीरियंस होगा ये। मेरा नाम अनमोल। अनमोल। और आपका क्या बताया आपने? मेरा नाम अभयराज। अभयराज। बाय बाय। बाय बाय। बाय। बाय बाय। आपको अपनी जान का रिस्क लेके यहाँ तो आना पड़ेगा, 12 लाचा में। सांस फूलने लगी है, अब गाड़ी चलाने में भी थोड़ी थोड़ी जहमत हो रही है भाई, इनको हो रही है। और भैया लेफ्ट झूठ नहीं बोलते। बर्फ ही बर्फ, जून के महीने में बर्फ। यार गला भी बार बार सूख रहा है, गाड़ियों चलाने में थोड़ी थोड़ी सांस भी फूल रही है। और सामने देखिए, जलानी चाहिए क्या है? जन्नत का पहाड़ होता है, यार। जन्नत से उतार दिया। अगर जिंदगी में आपने ये चीज़ें नहीं की हैं तो ये एक्सपीरियंस जगह यार कैसे भी करके दोस्तों को राजी करो, और ज़रूर से ज़रूर मेरे दोस्त एक्सपीरियंस लो मेरे भाई। माशाल्लाह तबारकल्लाह, देख लो भाई, बर्फ़ और नीचे नहर, अल्लाह ताला क्या क्या नज़ारा दिखाएगा। बहुत खूबसूरत है यार, सब दुनिया को अल्लाह पाक ने बहुत खूबसूरत बनाया है। क्या लग रहा भाई, बारह लाचा पे भैया हिम्मत टूट गई, आगे नहीं जा पाए। और आप काफूर सूंघना पड़ रहा है। और अगर आपको शौक है आगे जाने का, 12 लाचा लाके आगे, तो काफूर, ऑक्सीजन सिलेंडर सब लेके आइएगा। हम लोग कितना बेतरतीब ना आइएगा। पहाड़ी बकरा क्या रेट चल रहा है भाई? पीछे का व्यू देखिए एक नंबर का। और आ गए हैं जिस्पा पे। जिस्पा पे हम लोग ने यहाँ पे टेंट लिया है, अब यहीं पे रात का स्टे करेंगे टेंट में।
और कल यहाँ से निकलेंगे वापस मनाली के लिए। और टेंट, इधर टेंट है और सामने ही इतना शानदार वो रिवर बह रही है और ऊपर आपका पहाड़ चारों तरफ। ये कैफ़े है, यहाँ से खाने पीने का भी इंतज़ाम है। ये है हमारा टेंट, ये बेड लगा हुआ है। अटैच्ड हमारा ये टॉयलेट बाथरूम है। इतनी जानदार कॉफ़ी के साथ थकान को उतार दिया है थोड़ा सा, बहुत थकान है, मगर पैरों में ऐसा दर्द हो रहा, मन कर रहा कंधे पे लादने पैरों को। बहुत नज़ारे हैं कॉफ़ी के साथ।